दोस्तों, इस गाय का मालिक बहुत हरामी होता है और गाय की पीठ पर बहुत सारे चारे को लाद देता है, जिससे गाय इस कीचड़ में फंस जाती है और चिल्लाने लगती है और छटपटाती है। तभी एक किसान की नज़र गाय पर पड़ती है और तुरंत गाय की मदद के लिए रेस्क्यू टीम को फ़ोन कर देता है। फिर गाय की मदद के लिए रेस्क्यू टीम आती है और गाय के शरीर पर रेस्क्यू टीम रस्सी को बांधती है। फिर गाय को हेलीकॉप्टर से बाहर निकाला जाता है। फिर हेलीकॉप्टर गाय को एक सुरक्षित जगह ले जाता है और वहीं पर सही सलामत उतार देता है। ये क्या दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने इन रेस्क्यू टीम के लिए सब्सक्राइब नहीं